अब आप खुद कर सकते हो। करो करो करो। सेकेंड। आते रहो आते रहो आते रहो यार। ये तो कर लो, ये तो इजी, उससे तो इजी। चलो कहाँ चलेंगे? कितने बड़ा परिवार है, ये 2 फैमिली। आ रहे हैं तो खा रहे हैं गोलगप्पे। आप 12 बजे बोल रहे हो। बैठो ना, 2 मिनट चाय पी के जाते हैं। ठीक है, आ जाओ। मैंने कह रहे ब्लॉगिंग कर, आप ले लो हमारे को। हेलो बोलो, हेलो हाय। आप लोग कब आए यहाँ पे? तो मतलब अभी आपने बाकी चीजें अभी एक्सप्लोर नहीं करी हैं? करिए कैमल राइडिंग। अच्छा है, बस हम भी स्टार्ट ही करने वाले हैं। देखते हैं, लेट्स मिलते हैं, बाय। हे गाइस, गुड मॉर्निंग। जैसा कि आपने देख ही लिया है कि हम यहाँ बच्चों को लेके घूमने आए हुए हैं लोहागढ़ फार्म में। तो बहुत इंजॉय कर रहे हैं बच्चे। अब आप आगे देखिएगा कि बहुत इंजॉय करेंगे वीडियो में। और आप प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और कमेंट ज़रूर करके बताना। सो ब्यूटीफुल। मेरा नंबर बताओ पहले। अच्छा बता। अरे बाद में बना लियो सरसों यार, मेरे को नहीं लेने का बहुत। फाइनली पहुंच गए लोहागढ़ फार्म। थोड़ा ऐसे जिम कॉर्बेट वाली फीलिंग आ रही है ना? हाँ। पधारो पधारो। चलो जी उतरो सारे। चलो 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 चलो। दीदी हाथ मत लगाओ यार, ये स्टॉल उठा दो तो बाकी अच्छी लग। इधर देख लो। हेलो गाइस। हेलो गाइस। अभियान तुम कहाँ हो? उधर चलो, उधर चलो, इधर चलो, इधर दिखाओ। अभियान खा लो गाइस। हेलो गाइस।
देख लो, आपको पुराना टीवी देखने के लिए मिल रहा है। अरे रुको यार, तू चलो दीदी, आज मेरी गाड़ी में बैठ जा। कहाँ से हेलो गाइस, रुक जाओ। बुलेट में बैठ के गाना गाते ये दोस्त, ये पोस्टर देखा ना मैंने, पर अभी वो बोल रहे ब्रेकफास्ट का टाइम खाना ही है पहले, फिर बंद हो जाएगा। पहले खा लेते हैं, हाँ, ब्रेकफास्ट का टाइम होगा। ये क्या है, पनघट। चलो पहले कुछ खा लेते हैं, पहले खा लेते हैं। वॉशरूम जा रहा है तेरे को, ये बंद हो जाएगा। एक बार इधर देख लेते ना क्या है ये। आद्विका, आद्विका, दिस इज वेल, कुआं कुआं कुआं। ये होता है पानी। यस, पहले ऐसे कुएं से पानी निकाला जाता था। इधर देखिए बेटा, करो करो करो। यस, ठीक है, फिर ऐसे पकड़ लो, इसको बंद कर, तेरे पास